जो लोग सोते समय खर्राटे लेते हैं और इस खर्राटे से आपके अगल बगल सोने वालों की नींद खराब होती है, ये वीडियो उनके लिए है। अक्सर हम देखते हैं हर किसी के घर में कोई ना कोई ऐसा ज़रूर होता है जो कि सोते समय खर्राटे लेता है। तो उसे ये ड्रिंक बना के दीजिए, वो कभी भी खर्राटे नहीं लेगा। आपको करना क्या है, 1 गिलास पानी में 5 इलायची, 1 चुटकी जीरा और 1 चुटकी हल्दी लेके अच्छे से खौला लीजिए। जब वो थोड़ा सा गुनगुना रह जाए तो उस ड्रिंक को सोने से पहले पी लीजिए। इससे आपके लंग्स तक ऑक्सीजन अच्छे से पहुंचेगा और खर्राटे नहीं